ये देखिए लहरें, पानी। अभी कुछ दिनों पहले मैंने वीडियो शूट किया था यहाँ पर, उसमें पानी बिल्कुल नहीं था, लेकिन अब देखिए पानी। और इसी के साथ मौसम भी थोड़ा खुलता हुआ 4 दिन के बाद। लहरों का फोर्स देखिए। पानी की आवाज़। इतना पानी तो खुद को भी बहा सकता है। और ये पानी सारा रामपुरा तरह तो आज छोड़ा जा रहा है। और अभी एक सूचना मिली है कि अल्मोड़ा में और पानी छोड़ा गया है, तो यहाँ पर और पानी बढ़ जाएगा।